अभी तक भी आया नहीं। चलो कॉल करती हूँ। हेलो जाने मन, जल्दी से आइए, मैं यहाँ पहुँच गई हूँ, यहाँ पे बुलाया था। चलो आइए जल्दी से, मैं थोड़ा देर आराम करती हूँ। कहाँ जा रही जाने मन? पार्क पर क्या कर रही है तो? ओए जाने मन, ओहो क्या रसगुल्ला है। जाने मन क्या कर रहा है पार्क में? ये तो रसगुल्ला है। मुझे तो चाहिए। हेलो जाने मन, जल्दी से मुझे बचाइए। वो है कुछ गुंडे हैं, मुझे छेड़ रहे हैं। वो है जल्दी से आइए। अरे वो है, इसका फिगर तो। तेरे घर में क्या माँ बहन नहीं है क्या? माँ भी है, बहन भी है जाने मन, लेकिन तू ना है खाली घर में, यही कमी है जाने मन। तू चल, मैं कॉल करके बुला रहा हूँ। हाँ तब तक मैं मजा ले रहा हूँ। चल उधर बालकोनी में चल, उधर बालकोनी में चल, चल थोड़ा तब तक मजा ले रहा हूँ। इधर जाऊं या इधर जाऊं? और नंदिनी, नंदिनी मेरे नंदिनी मुसीबत में, नंदिनी, नंदिनी। छोड़ दो, छोड़ दो मेरे गर्लफ्रेंड को, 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 छोड़ दो प्लीज मेरे गर्लफ्रेंड को, छोड़ दो प्लीज मेरे गर्लफ्रेंड को, छोड़ दो मेरे गर्लफ्रेंड को, छोड़ दो। मैं कौन हूँ? यहाँ पे मैं क्या करने आया हूँ? सर पे बहुत चक्कर आ रहा है। पार्क में मैं घूमने क्यों आया था? किसके साथ आया था? बहन के साथ? मुझे तो डाउट हो रहा है। तो मैं अम्मी को फ़ोन लगा दूँ। सीआईडी? अम्मी कब से सीआईडी बन गई? हेलो अम्मी। अरे यार एक बात बोलते हैं, हम लोग सीआईडी जब से बने हैं हम लोग को एक भी काम नहीं मिला। सीआईडी में गलती तो नहीं कर दिया हमने? साला एक कॉल आ जाए ना तब उनका लाइफ बन जाए। साला गरीब से भी खराब हालत हो गया। वही तो बोल रहे हैं। ये आवाज कहाँ से आ रहा है? कॉल आया। अरे ये क्या है? कॉल आ गया। हेलो कौन अम्मी? अरे सब क्या बोल रहा? अम्मी अम्मी बोल रहा, समझ में नहीं आ रहा। अरे कोई अम्मी वगैरह नहीं है इधर। अबे कौन बोल रहा है तू? सब दिन भाई, अबे अम्मी के दे दे फोन, बात करनी है थोड़ा। अबे मैं तेरे साथ मजाक क्यों करूंगा? मैं जिंदगी तो हमारे साथ ऑलरेडी मजाक कर चुकी है। सारे तू कुछ बोल रहे यार, चूती समझ नहीं आती इसको। अबे हम लोग सीआईडी वाले बोल रहे हैं, तुमसे मजाक काहे करेंगे? हम लोग सीआईडी ही हैं। अबे मैंने तो अम्मी को फोन लगा, तुम्हें कैसे लग गया? तू अपने आप को सीआईडी मान रहा है यार, तुम्हें कैसे लग गया? अबे सब दिल भाई अम्मी को फोन दे दे, बहुत सीरियस मैटर हो गया। अबे सूतरी का तुम्हें सुना नहीं दे रहा? अबे अम्मी को फोन दे दे दिल। अरे यार तू मेरे साथ मजाक कर रहा? सुनने मेरा बात, अगर मैं घर आ गया ना तेरा फ़ोन में चेक करूँगा, अगर मेरा नंबर तेरी फ़ोन में मिल गया तो सूतरी के मैं तेरी गांड फोड़ दूँगा।
यार मैं आ रहा हूँ तेरे नंबर। अबे ढाबा के पीछे पार्क ना है, वहीं पे खड़ा हूँ। अरे यार तू ही बात कर इससे। इसका नंबर रिकॉर्ड कर लो। क्या तुझे समझ नहीं आता क्या? सूदरी क्या? 9 8 7 6 ट्रैक करो, ट्रैक करो। सुन ले सूदरी के 10 मिनट से पहले मैं तुम्हारे पास पहुंच जाऊंगा, समझा ना? पता लगाना पड़ेगा ये कहाँ पर है। इसका मतलब हवा के पीछे में है, तो हमें चलो फॉलो करना। चलो फॉलो करो। अरे रुको सामान तो ले लो। हाँ अबे कहाँ जाऊँ? इधर भी कोई नहीं है, इधर भी कोई नहीं है, मैं इधर भी नहीं, मैं इधर को भी नहीं है। अबे साला पूरा के पूरा मैदान खाली पड़ा है, साला कोई है ही ना जो किसी से हेल्प मांगो। अबे घर जाऊँ कैसे? अबे यहीं बैठना होगा हमें। अबे सोहेल, मुझे लगता है इधर को जाना है। तू क्या बोलता है? इधर ही चलते हैं। मुझको लगता है इधर चलना। चलो। सर बारिश हो रहा है। सुहेल एक बात दिमाग में बैठा ले, बारिश वारिश देखेगा कभी नौकरी नहीं मिलेगा। चलो फॉलो करो मुझे। भी केस नहीं मिला आज तक। सही कह रहा तू। चलो 1 मिनट, लड़का जो घूम रहा है कसम बोल रहा हूँ यही लौंडा लग रहा है मुझे, शक्ल से ही वो लग रहा है मुझे। चलो ओए मोबाइल दिखा, यही है। बोले थे ना। अरे रुक जा, तेरा नाम क्या है बे? शाहरुख मेरा नाम है। अब ऐसे तुम लोग कौन हो? बे शाहरुख तू पागल है क्या? तू वही फोन लगाया था ना सुहेल? तू काहे मार साले को। अबे बे तुम लोग हो कौन बे? अबे हम लोग सीआईडी है, सीआईडी। सीआईडी हो? हाँ तो यहाँ मरवाना है बहुत सारी का सूतरी का निकलना है यहाँ से। तू फोन में बोल रहा था कि तेरे साथ कुछ हो गया है। क्या हो गया तेरे साथ? क्या हो गया मेरे? अबे हाँ मेरे गर्लफ्रेंड को लेके भाग गया 2 लड़के। गर्लफ्रेंड लेके भाग गया? हाँ यार। देख भाई हम लोग सीआईडी है भाई, हमें ये केस देते भाई, देते हमें केस दे दो, एक पैसे दे दो, कम से कम। बाय बाय, दे दो। अरे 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 रुक तो सही, अबे उठ जा। 2 लोंडा था, बहुत सख्त लोंडा दो था। भोसड़ी के मेरे गर्लफ्रेंड को काट ले गए। भाई तो हम सीआईडी है, मार मार के गाड़ फुला देंगे उसकी। चल तो चल चल मेरे साथ चल। अबे शाहरुख एक बात बता, तेरी गर्लफ्रेंड दिखने में कैसी है? सूतरी के अपना काम कर ले, गर्लफ्रेंड के पीछे ना पड़ा कर। अरे मैं तो मजाक कर रहा था। सीआईडी के। बे शाहरुख हम तो जा रहे हैं, लेकिन तेरी गर्लफ्रेंड की शक्ल तो बता दे। अरे निकले। हो गया? वाह क्या फोटो बनाई है। दिखाना सर, दिखाना। मैं नहीं दिखाऊंगा। अरे दिखा दे नहीं सर। दिखाऊंगा। दिखाओ ना। मैं नहीं दिखाऊंगा। दिखाओ ना सर। मैं नहीं दिखाऊंगा। दिखाओ भोसड़ी के। क्या बना दिया? अरे रात में वो फिल्म देख लिया था तेरी मेहरबानी, उसमें कुत्ता का साला। अरे पर ये है क्या? ये अरे तू ऐसे ऐसे कर रहा था ना, मुझे लगा कि यार कुछड़ी बोल रहा है। कि इसके चक्कर में ये केस भी लगता है भाग जाएगा। ये क्या बना रहा है? वही तो बात है, इस सर भी साला पागल हो गया लगता है। सर ऐसे क्या बना रहा है? कुछ तो है उधर।
शाहरुख, अरे यहाँ पे कुछ मिला, इधर भी कुछ है। ये मास्क मिला। अरे सर ये मेरे गर्लफ्रेंड का रुमाल है सर। इतना गंदा गांड पोंछता है क्या इससे? अरे पर सर जो भी हो, लेकिन मेरा गर्लफ्रेंड का रुमाल है सर। तो तू अपने पॉकेट में रख और मेरे साथ चल। लेकिन ये तो गर्लफ्रेंड का निशान है। अरे तेरे अंदर वो ताकत है ना, सूंघ के बता देगा। बता किधर गई होगी। ये तो लगता है इधर ही गया। चल चल इधर गया था, चल। चलो तो चलो, नहीं तो तेरी गर्लफ्रेंड की इज्जत लूट जाएगी। सुहेल, मुझे तो ना लगता कि इधर से किया होगा, तो बहुत गंदा काम है। चलो वापस चलते हैं। इधर को सुन ले। अबे इसका साथ क्यों घूम रहे हो? साले को मार के भी मारूं मैं उसे। नहीं छोड़ दीजिए। अपने गलती से खुद को खुद कर दो। अबे तुम लोगों को शक्ल देख के मैंने काम दिया सीएडी वाली को। अरे यार जहाँ काम लेके जा रहा है। अच्छा आप टेंशन मत लीजिए सर, हम दोनों हैं ना, सामान लेंगे। अरे क्या जगह है, मैं एक सेल्फी ले लूं? भाई साहब एक फोटो ले ले, फोटो ले लेना। सर हम बोले थे ना ये मरेगा। अबे मरा नहीं हूँ भाई, मेरा फोटो कैसा लग रहा है बताओ। अब देखिए कैसा सुअर लग रहा है। अबे मेरे साथ काम करता है, मुझे सुअर बोल रहा है। कोई बात नहीं सर, हम लोग 2 लाख 2 लाख मार देंगे। तुम लोग 2 लाख मार देना, मैं 1 लाख मार दूंगा, मैं तो स्टार बन जाऊंगा। अबे ये किसका फोन है बे? अरे सर ये मेरे गर्लफ्रेंड का फोन है। वो जरूर आगे गए होंगे। चलो चुप हो जाओ बाबू, चुप हो जाओ और रोना मत, तुम्हारे नंदिनी को कुछ नहीं होगा। अबे सब तो सब है। तुम्हारा वो बड़ा सीआईडी कहाँ है? वो देखो पीछे पीछे आ रहा है बुढ़ा सा। रुक जा, पहले सीआईडी बुढ़ा को तो आने दे। अबे तेरी बुड्ढा की मरवाने जाने दे। बाप छोड़ दे। ओए रुक जा। मेरे भी लड़ाई चालू कर दी। मेरे को इज्जत है कि नहीं? इज्जत जा, तू निकल जा ऐसे। मेरे नंदिनी मुझे मिल गई। जा तू निकल ले यहाँ से, जा जा निकल ले, जा चलो जा। अबे तुम दोनों कहाँ जा रहे बुड्ढे के साथ? आ जा, मारेंगे इसको। 1 मिनट रुक जा, 1 मिनट रुक जा। इधर आजा नंदिनी, यहाँ खड़े रहा। बस 2 मिनट मुझे वक्त दे। क्या कह रहा हूँ? साले 1 मिनट सुन ले मेरा बात, 1 मिनट। बे साले ये देखना तू सरिया, साला तू गिरेगा या मैं गिरूंगा, गाड़ में सरिया घुस जाएगा साले। चलो लड़ाई करना तो चल, अच्छा जगह पर लड़ाई करते हैं। चल आज तुझे भी देखता हूँ। मैं बुड्ढा तू अभी तक यहीं पहुंचा? अबे इस्तांबुल है, कैसी बात कर रहा है? सूतरी के गाली मत दे, गाड़ फोड़ दूंगा मैं। मेरा एक्सीडेंट हो गया था, तुझे पता नहीं था क्या? मुझे तो पता था, इसे बंदर जैसा तोपड़ा दिखाया मुझे इस्तांबुल ने। मुझे अबे एक बात बाद बता। में तुम दोनों झगड़ा कर लेना, पहले इन दोनों का तो फैसला कर। लड़की का रेप किया है साले ने। साले अबे शाहरुख तू मुझे बोल रहा है सीआईडी को? हाँ ये दोनों ने तेरी गर्लफ्रेंड के साथ क्या क्या किया और तू इसको साथ में लेके घूम रहा है, तुझे शर्म नहीं आती? साले तेरी साले आज गाड़ फोड़ दूंगा साले का। सोहेल, इनसे मुझे कुछ कहना है। तो पूछना मुझे क्यों बुला रहा है तू? अब फातिमा, का पहले बता, मैंने गर्लफ्रेंड का कितना बार ली तुम दोनों ने? पहले बता। अरे हंस रहा कहाँ है तू? अबे कितनी बार ली मैं? बोलने दे साले भोसड़ी के, मुझे भी तो बोलने दे।
बोल क्या बोल रहा है? बे घंटे घंटे में लिए हम। अबे साले मेरे गर्लफ्रेंड की मारी वो। बे साले तूने मेरी गर्लफ्रेंड के घंटे घंटे में तेरे गांड में मार के तेरे गांड की छल्ली छल्ली कर दूंगा भोंसड़ी के। अबे सोहेल इस्तबुल इधर कुआ तड़ा, बता इनके साथ क्या करूं मैं अब? अबे सोहेल इस्तबुल बता, इन दोनों को छोड़ दूं या इन दोनों का मार लूं? अबे साले तू कैसी बात कर रहा है? ये दोनों लड़का है लड़का। साले हम लोगों को बिगाड़ रहा है, हम लोग सीआईडी वाले हैं। अब तो क्या इन दोनों को जाने दो, साले मेरे गर्लफ्रेंड को मार ली इन दोनों ने। तो तू मार लेना, हम लोगों को बीच में काहे ला रहा है? अब तुम दोनों तो पकड़ के दे दे बस। तो ठीक है पकड़। हम दोनों ने तो उसका गर्लफ्रेंड के साथ मजाक किया था, अभी ये तो लग रहा है ये सीरियसली हो गया। भाई हम दोनों का ना मार ले, चल जल्दी निकल से मार ले। चलो थोड़ा बे चल ले। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल मस्ती मोटिवेट एंड रिलैक्स को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें